हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ आ गए हूँ अपने केले के खेत में। और यहाँ हम आप सबको दिखाएंगे खेत कैसे जोतते हैं और कितना सावधानियाँ बरतनी चाहिए, उसी हिसाब से आप देखना। अब हम चल रहे हैं जोतने, हैं आप लोग देखते रहें। ये बैठ गया मैं सीट पे, आवाज़ नहीं आएगा, फिर देखते रहना। चल रहा है, देख लिए जैसे कि आप लोग भाइयों देख लिए खेत ऐसे जोता जाता है। हमेशा सावधानी बरतना और देखना। हाँ ठीक है, बाद में फिर मिलेंगे।